हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। और आज मैं बहुत दिनों के बाद आपसे मिलने आई हूँ क्योंकि मुझे लगा कि ये बताना ज़रूरी है। जो मैं अपने ऊपर प्रयोग करती हूँ कोई भी चीज़, वही मैं आप में शेयर करती हूँ जिससे कि आपको भी लाभ हो। मैं सुनी सुनाई बातों पे बिल्कुल यकीन नहीं करती हूँ। पहले उसका एक्सपेरिमेंट मैं अपने ऊपर करती हूँ। तो आज आइए, हम जो ये मौसम चल रहा है, ये मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है कि कब पानी बरस जाए, कब गर्मी हो जाए, कब उमस हो जाए, कब सर्दी हो जाए, कब धूप निकल आए। और ऐसे बदलते मौसम में हमें अक्सर जुकाम हो जाना, खांसी हो जाना, है ना, ये गले में खराश हो जाना या कुछ खाने पीने से हो जाना। जैसे हम आइसक्रीम खा लेते हैं तो गला हमारा चोक हो जाता है। रसगुल्ला जो काला वाला नहीं होता जिसमें चाशनी होती है, उसको खा लेते हैं तो उससे गला चोक हो जाता है। कोई खट्टा फल खा लिया तो उससे गला चोक हो गया। कई ऐसे चीज़ें हैं जिसको खाने से हमारा अक्सर गला चोक हो जाता है या हमें जुकाम हो जाता है। और जुकाम के साथ जो खांसी आने लगती है और यहाँ फांसे जैसी चुभती हैं और उलझन होती है कि पता नहीं क्या हो गया, और हम डॉक्टर की तरफ भागते हैं। तो डॉक्टर के पास तो जाना ही चाहिए। जब ज़्यादा हो जाएगा तो डॉक्टर ही हमारा इलाज करेगा, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों के लिए हम अपने घर में भी अपने आप भी इलाज उसका कर सकते हैं। जब परसेंटेज कम हो, शुरुआत हो रही हो, तो हम उसको घर में भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो हमने जिस चीज़ को प्रयोग में लाए हैं और जिससे मुझे फ़ायदा हुआ है, वही चीज़ मैं आपको भी दिखा रही हूँ। ये है योगी कंटिका। इसको कहते हैं योगी कंटिका। और ये इतनी कारगर है कि जब आप इसको यूज करेंगे तो आप अपने आप कहेंगे कि वाकई। बहुत लोगों को मालूम होगा और इसका प्रयोग भी करते होंगे, जिनको नहीं मालूम है और छोटी छोटी सी चीज़ के लिए डॉक्टर्स के पास भागते हैं, लंबी लाइन लगी होती है, डॉक्टर मिल नहीं पाते समय पे, तो बहुत ही उलझन होती है। अगर आपके ऐसे सिम्टम्स हैं, गला चोक हो गया है, जुकाम हो गया, खांसी हो गई है और वो जा नहीं रही है, ठीक नहीं हो रही है, और एलोपैथिक भी नहीं खाना है, तो ये टोटली आयुर्वेदिक है। और दोस्तों, ये मत समझना कि मैं इसका प्रमोशन कर रही हूँ, प्रमोशन बिल्कुल नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैं ये चाहती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा इस दवाई के बारे में आपको पता चले। और ये तो मुझे मालूम भी नहीं है कि किस कंपनी की है क्या नहीं, लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि इससे मुझे लाभ हुआ। मुझे भी किसी फ्रेंड ने बताया था, मैंने इसको प्रयोग किया, उसके बाद मुझे लगा कि आपको भी बताना चाहिए। तो इसकी एक गोली सुबह, एक शाम को, मुख में जितनी देर आप रख सकते हैं, चूस सकते हैं, टॉफ़ी की तरह चूसिए, और लार के साथ जब गले में जाएगा तो आपको उसी क्षण से आराम मिलना चालू हो जाएगा। आपको लगेगा हाँ हाँ, गला खुल गया है और फ़ायदा हो रहा है। और इसमें ऐसा कुछ भी केमिकल्स नहीं है जो मैंने इसमें पढ़ा है। मेथी, अजवाइन, मुलेठी, सौंफ, सौंठ, पुदीना, कपूर और अजवाइन और दालचीनी, इसी तरह के हमारे जो मसाले हैं उसी का मिश्रण है, और छोटी छोटी गोलियां हैं। ये बड़ा पैक है, इसमें 70 पिल्स हैं, 70 गोलियां हैं। इससे छोटा वाला भी आता है, इसलिए ये आपके मेडिकल किट में घर में होना ही चाहिए और आपके पर्स में भी होना चाहिए। पता नहीं कब किसको क्या ज़रूरत पड़ जाए तो उसको रखनी ही चाहिए। और आप इसको यूज़ करके देखिए और इसकी लीजिए, आप फ़ोटो ले लीजिए जिससे कि आपको पता चल जाए किस तरह का होता है। ये हर किसी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध है, आपको मिल जाएगा। तो इसको आप ज़रूर लें, और अगर ऐसी दिक्कत है तो आप इसको खाएं, और जब फ़ायदा हो जाए उसके बाद मेरे वीडियो पर आकर के कमेंट्स ज़रूर करें और लोगों को बताएं कि ये कितनी कारगर है। अच्छा, एक और बात मैं बताऊं कि इसको ज़्यादा नहीं खाना, एक गोली सुबह, एक शाम को। अगर बहुत ज़्यादा है तो एक शाम, एक दोपहर और एक सुबह, इस तरह से आपको खानी है। उसके बाद 4 गोली मैंने यूज की थी तो मेरा गला सूखने लगा था, मुझे पानी जैसी मतलब प्यास जैसी लगने लगी थी। तो इसी की वजह से हुआ था। तो ज़्यादा नहीं खानी है। ऐसा नहीं कि आयुर्वेदिक है तो नुकसान नहीं करेगी, दनादन खाते रहो जल्दी ठीक हो जाए, नहीं। कुछ चीज़ों में प्रोसेस में टाइम लगता है, बॉडी उसको एब्जॉर्ब करती है, उसके बाद उसके सिम्टम्स को कम करते हुए तब उस बीमारी को ख़त्म करती है। और हम चाहें कि एक बार में सारा ले लें, एकदम से ठीक हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। रेगुलरिटी में इसको खाना पड़ता है 2-3 दिन और ठीक हो जाएगा। और जब ठीक हो जाए
तो मुझे ज़रूर बताइएगा, और मेरे वीडियो पर आकर के मुझे एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, यस। बस इसी से मैं समझ जाऊंगी सच में ये बहुत ही फायदेमंद है। और ये देखिए योगी कंठिका इसको कहते हैं। ओके दोस्तों, फिर किसी नई वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।